नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल साई मुंबई दर्शन में। मैं आपको आज ये वीडियो में भाई खाला की जिजामाता उद्यान रानी की बाग दिखाने वाला हूँ। रानी के बाग में आपको अलग अलग प्राणी दिखाई देंगे। ये 53 एकड़ का ये रानी की बाग है। चलो तो देखते हैं रानी की बाग। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए कैसा लगा तो। चलो तो देखते हैं रानी की बाग। तो देखो ये गेट है, ये देखो गेट है, ये वीर जिजामाता उद्यान। तो हम लोग अभी गेट के अंदर जाने वाले हैं। गेट के अंदर जाके राइट साइड में टिकट मिलता है। चला चला। ये देखो अंदर का सीन है। ये रानी के बाग के अंदर आएगा तो जो सामने आपको दिख रहा है, ये देखो उधर से अंदर जाने का है। जो मेन गेट है, ये देखो ये गेट मेन से, ये मेन गेट है, इधर से अंदर जाने का है। तो पहला राइट साइड में टिकट निकालने का है। इधर गाड़ी पार्किंग है। हाँ सुधी, इधर छोटा गार्डन है। चलो पहला टिकट घर के उधर जाएंगे। ये सैटरडे आज बहुत भीड़ है, बहुत लोग रानी के बाग में देखने के लिए आए हैं। डायनासोर का चित्र देखते हैं आप। ये देखो ये प्राणी संग्रहालय है। इधर टिकट मिलता है। अंदर आएगा तो राइट साइड में टिकट मिलता है। तो मैं अभी टिकट निकालने जा रहा हूँ। ये देखो इधर टिकट मिलता है। तो इधर स्कैन करते टिकट मिलता है। इधर टिकट घर है। ये देखो इधर टिकट घर है।